अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। पहले की तरह आज भी एक नई रेसिपी लेकर हाजिर हुई हूँ। आज मैं बनाऊंगी मटन पुलाव और मैं बताऊंगी ये कैसे बनता है और मटन पुलाव के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, ये बहुत मज़े का बनता है। आइए टाइम वेस्ट किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। मटन पुलाव बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है ये। सबसे पहले हमें चाहिए होंगे 1 किलो चावल, 1 किलो मटन का गोश्त, 2 टेबलस्पून साबुत सूखा धनिया, 7 से 8 अदद जवे लहसुन के, 1 चम्मच गरम मसाला और हस्ब जायका नमक। सबसे पहले स्टीमर में गोश्त शामिल कर दें। गोश्त डालने के बाद इसमें साबुत गरम मसाला, सूखा धनिया, लहसुन और नमक हस्ब जायका शामिल करके अब इसमें 3 गिलास पानी शामिल करके 20 मिनट के लिए स्टीमर लगाकर रख दें। 20 मिनट स्टीमर खोलने के बाद यखनी हमारी तैयार है और मटन भी गल चुका है। घी शामिल करने के बाद इसमें प्याज शामिल करें। प्याज को ब्राउन होने के लिए रख दें। जब देखें कि प्याज ब्राउन हो गया है तो इसमें 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करके अच्छी तरह भून लें। प्याज अदरक लहसुन के पेस्ट को भूनने के बाद इसमें 3 से 4 अदद टमाटर शामिल कर दें। अब इसमें 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच साबुत ज़ीरा, 1 चम्मच दादरी मिर्चें और हाफ टेबल स्पून गरम मसाला शामिल कर दें। इसमें आधा ग्लास पानी डाल के अच्छी तरह मसाला भून लें। जब देखें मसाला भुन चुका है तो इसमें गोश्त शामिल कर दें। गोश्त शामिल करके 4 से 5 मिनट इसे अच्छी तरह भून लें। तीन से 4 मिनट बाद जब हम देखें कि गोश्त अच्छी तरह भुन चुका है, गोश्त को भुनने के बाद जो यखनी हमने तैयार करके रखी थी इसमें वो शामिल कर दें। यखनी शामिल करने के बाद इसे 4 से 5 मिनट के लिए पकने के लिए रख दें, जब तक यखनी में बॉयल ना आ जाए। जब देखें यखनी में बॉयल आ गया है तो इस मुकाम पर इसमें चावल शामिल कर दें। चावल शामिल करने के बाद इसे अच्छी तरह हिला लें। मिक्स करके इसे 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख दें। 10 मिनट दम खोलने के बाद जब हम देखें कि हमारे चावल बिल्कुल तैयार हैं तो चूल्हा बंद कर दें। अब इसे किसी प्लेट में डिश आउट करें। तैयार है हमारा मटन पुलाव। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें और आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।